Welcome dear children to your social studies class with your learning buddy Aparajita. And children, let's start the book Jelly Bean Journeys in Social Studies class 8 by Brain Root series. Aur aaj hum kya karenge? Aaj hum karenge chapter number 9, that is human resources, chapter 9 of geography. So let's start the chapter. Sum and substance. क्या पढ़ेंगे आज हम इस चैप्टर में? डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉपुलेशन. पॉपुलेशन का डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह से किया गया? फैक्टर्स इन्फ्लुएंसिंग डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉपुलेशन. देन रिलीजियस एंड कल्चरल फैक्टर्स. रिलीजियस और कल्चरल फैक्टर क्या क्या हैं? देन कंपोजिशन ऑफ पॉपुलेशन एंड ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन. व्हाट ह्यूमन रिसोर्सेज आर अप्लाइड to the following activities. Now see, अभी human resources कौन कौन से apply होते हैं? यहाँ पे इन सब, यहाँ पे कुछ pictures दिए गए हैं जिसमें कुछ activities की जा रही हैं. अब इन activities, किस, ये जो activities हैं ये किस human resource से associated है, कौन सी apply होती है human resource यहाँ? That we'll read the chapter first. पहले हम chapter को पढ़ेंगे, फिर हमको समझ में आएगा कि ये जो एक्टिविटीज़ हैं वो किस किस ह्यूमन रिसोर्सेज, कौन कौन सी ह्यूमन रिसोर्सेज यहाँ पे अप्लाई होती हैं. फाइन, लेट्स सी द पिक्चर वंस. ओके, हम पिक्चर को एक बार देखते हैं. दिस इज पेंटिंग ऑफ चेयर. देन दिस इज प्रॉब्लम सॉल्विंग, प्लेइंग बास्केटबॉल एंड प्लांटिंग राइट्स. सो लेट्स स्टार्ट विद द चैप्टर. पीपल एंगेज्ड इन एनी काइंड ऑफ useful activity are known as human resources. लोग जब भी किसी काम की activity में engage होते हैं उसे कहा जाता है human resources. Fine? कोई भी activity कर रहे होते हैं लेकिन वो useful होनी चाहिए. Useful activity, जब भी किसी useful activity में लोग engage होते हैं तो उसे कहते हैं human resources. Human resources is treated as the pivotal factor capable of determining the extent of growth achieved by any country or region. Thus, resource development is closely associated with human development. Resources ka development jo hai wo kisse associated hai? Human ke development se. In order to enhance the quality of human resources, good education and training for skill development are of vital significance. अब अच्छी क्वालिटी का जो ह्यूमन रिसोर्स है उसको डेवलप करने के लिए, एनहांस करने के लिए अच्छी ह्यूमन रिसोर्स को, उसकी क्वालिटी को क्या ज़रूरी है? अच्छी एजुकेशन ज़रूरी है, स्किल डेवलपमेंट के लिए ट्रेनिंग ज़रूरी है. अपार्ट फ्रॉम फूड क्लोथिंग एंड शेल्टर, इससे अलग हटके जो ट्रेनिंग है स्किल डेवलपमेंट की और अच्छी एजुकेशन, ये बहुत ज़रूरी है. इन इंडिया द ह्यूमन रिसोर्सेज डेवलपमेंट HRD Ministry has been specifically set up to ensure that our population receives the right education, skills, proper food and good health care to equip it for various developmental activities. Aur in sab ka dhyan rakhne ke liye India mein Human Resource Development Ministry ko set up kiya gaya hai. Japan's development after World War II is a striking example of how human resources, skill and technology can work wonders in a land where few resources are present. Aur World War II ke baad jo Japan ka jo development hai wo ek bahut bada example hai iska. The US has lower density of population than many countries. Aur US ki jo population ki density hai wo other countries ke mukable kam hai. However, with excellent skills and knowledge, it has provided the stimulus to development. On the other hand, the dense population with fewer skills and expertise in many parts of Asia and Africa are still moving slowly, albeit steadily, on a path that will surely lead to development. Aur US mein to kam density hai population, lower density of population hai, lekin wahan excellent skills aur knowledge hai. इसलिए उसने स्टिमुलस डेवलपमेंट को प्रोवाइड किया है. लेकिन दूसरी तरफ कुछ पार्ट्स ऑफ एशिया और अफ्रीका हैं
जहाँ की पॉपुलेशन तो बहुत ज़्यादा है, डेंस पॉपुलेशन है, लेकिन स्किल्स कम हैं और एक्सपर्टीज भी कम है। तो वो धीरे धीरे मूव कर रहे हैं, लेकिन स्टेडिली मूव कर रहे हैं डेवलपमेंट के पाथ पे, एंड श्योरली वन डे दे विल गेट दैट डेवलपमेंट। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉपुलेशन, कैसे डिस्ट्रीब्यूशन होता है पॉपुलेशन का? द टर्म पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन मीन्स द वे पीपल आर स्प्रेड ऑन द अर्थ सर्फेस। जिस तरह से लोग अर्थ सर्फेस पे डिवाइडेड हैं, डिस्ट्रीब्यूटेड हैं या फैले हुए हैं, उसे कहा जाता है पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन। डेंसली पॉपुलेटेड रीजन्स हैव फेवरेबल ज्योग्राफिकल कंडीशंस सच एज अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर, फेवरेबल लैंडफॉर्म, सूटेबल क्लाइमेट। जो बहुत ज़्यादा पॉपुलेटेड रीजन्स हैं वहाँ पे ज्योग्राफिकल कंडीशंस जो हैं वो फेवरेबल हैं, जैसे कि वाटर की अवेलेबिलिटी या लैंडफॉर्म्स, फेवरेबल लैंडफॉर्म्स हैं, क्लाइमेट भी अच्छा है। और क्या है? एंड दिस इज वर्ल्ड्स पॉपुलेशन डेंसिटी एंड सॉइल्स, सॉइल भी अच्छी है। अदर फैक्टर्स दैट अट्रैक्ट डेंस पॉपुलेशंस आर इकोनॉमिक फैक्टर्स सच एज मिनरल वेल्थ, देन अर्बनाइजेशन, इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटीज एंड इंडस्ट्रियलाइजेशन। ये कुछ और भी फैक्टर्स हैं जो कि अट्रैक्ट करते हैं डेंस पॉपुलेशन को। देर आर ऑल्सो सोशियो कल्चरल फैक्टर्स विथ रिलीजियस एंड कल्चरल सिग्निफिकेंस विच आर रिस्पॉन्सिबल फॉर डेंस पॉपुलेशन। फाइन, नाउ इंटरप्रिटेशन। वॉट इज द नीड ऑफ एच आर डी डिपार्टमेंट इन एनी ऑर्गेनाइजेशन? अभी हमने पढ़ा एच आर डी डिपार्टमेंट क्या करती है, किस लिए ज़रूरी है एच आर डी डिपार्टमेंट। Moderately populated regions have between 11 to 20 persons per square kilometer. जो moderately populated region होते हैं, ना ही ज़्यादा dense, ना ही ज़्यादा कम, उन्हें कहते हैं moderately populated regions. वहाँ कितने हैं? 11 to 20 persons per square kilometer. Some moderately populated regions are central USA, western China, southern Russia, Norway, Ukraine, Sweden, etc. Sparsely populated regions have lesser than 1 person per square kilometer. Sparsely बहुत कम जहाँ लोग होते हैं वहाँ कितना है? Lesser than 1 person per square kilometer. Such places include the polar regions, hot and cold deserts and areas with high rainfall near the equatorial regions. Now, factors influencing distribution of population. अब इस population के distribution को कौन से factors influence करते हैं? Geographical और physical factors. Population distribution is influenced by geographical factors which play an important role in determining the availability of natural resource in a place. ये जो geographical factors हैं ये बहुत influence करते हैं population distribution को। फर्स्ट इज अवेलेबल, जो नेचुरल रिसोर्सेज है उसकी अवेलेबिलिटी। फाइन, अब उसमें कौन कौन से आते हैं? अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर, वाटर इज नेचुरल रिसोर्स। एज वाटर इज अ बेसिक नेसेसिटी ऑफ लाइफ, ह्यूमन सेटलमेंट्स ऑलवेज डेवलप नियर सोर्सेज ऑफ वाटर। क्योंकि हमारी हमारे लाइफ की, हमारे जीवन की जो बेसिक नीड है वो है वाटर। अब इसलिए क्या होता है, जो ह्यूमन सेटलमेंट्स होते हैं वो ज़्यादातर सोर्सेज ऑफ वाटर के नज़दीक होते हैं। Thus, areas having an abundant supply of water are densely populated. इसलिए वो area क्या होता है? Densely populated हो जाते हैं, बहुत सारे लोग वहाँ रहने लगते हैं। While arid regions like deserts are thinly populated. Now comes the landforms. The nature of landforms found in a particular region also influences population distribution. Plains attract a larger population. Plains जो हैं वो ज़्यादा population को attract करते हैं। Can you give reasons for this? क्या reason है इसका? Plateaus and mountain terrains are unfavorable. Can you reason why? अब plateaus और mountains में सारे natural resources जो हैं वो easily available नहीं होते हैं, इसलिए वहाँ पर कम population होता है. Can you give reason why the northern plains of India support a huge population and why the plateau of Ladakh is sparsely populated? Just due to the availability of these natural resources. Now comes the climate. Growth of population is favored by moderate climatic conditions.
whereas harsh climatic conditions are unfavorable for people to live and survive. लोगों के रहने के लिए अब ग्रोथ, पॉपुलेशन की ग्रोथ जो है वो जहाँ पे मॉडरेट क्लाइमेटिक कंडीशंस होते हैं वहाँ ज़्यादा होती है, और जो हार्श क्लाइमेटिक कंडीशंस होते हैं जहाँ पे, वहाँ पे अनफेवरेबल होता है, लोगों का रहना ठीक नहीं होता है, लोग नहीं रह पाते हैं वहाँ पे, क्योंकि कंडीशंस जो हैं क्लाइमेटिक कंडीशंस वो फेवर नहीं करते हैं. सो पीपल डोंट लिव देयर. Can you say why the continent of Europe is densely populated while Antarctica is totally unpopulated? क्योंकि यूरोप में मॉडरेट क्लाइमेटिक कंडीशंस हैं, इसलिए वहाँ डेंसली पॉपुलेटेड है. Antarctica में कंडीशंस फेवरेबल नहीं हैं, रहने लायक नहीं हैं. That's why it is totally unpopulated. Soil. Soil is necessary for vegetation and for growing food for population. Agriculturally rich places support a dense population. जहाँ जो agriculturally rich होते हैं, जहाँ agriculture अच्छे से किया जा सकता है, वो होते हैं densely populated. For example, the Ganga Brahmaputra basin has rich and fertile soil. अब देखिए, जहाँ की soil fertile होगी, उपजाऊ होगी जहाँ की ज़मीन, वहीं पर तो लोग agriculture करेंगे, वहीं पर farming करेंगे, वहीं पर तो crops उगाएंगे. तो इसलिए वहाँ ये एरिया जो है गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन, यहाँ पे रिच एंड फर्टाइल सॉइल है एंड इज ग्रेट एग्रीकल्चरल इम्पोर्टेंस एंड इज ऑफ ग्रेट एग्रीकल्चरल इम्पोर्टेंस, और एग्रीकल्चर यहाँ पे अच्छे से किया जा सकता है, इसलिए ये एरिया डेंसली पॉपुलेटेड हो जाता है. नाउ इकोनॉमिक फैक्टर्स, कुछ इकोनॉमिक फैक्टर्स पढ़ते हैं. लाइक मिनरल डिपॉजिट्स, दे आर नेसेसरी फॉर द ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ऑफ अ नेशन. जो मिनरल्स हैं वो बहुत ज़रूरी हैं डेवलपमेंट और ग्रोथ के लिए नेशन के. प्रेजेंस ऑफ मिनरल्स इज अ डिटरमाइनिंग फैक्टर फॉर लोकलाइजेशन ऑफ इंडस्ट्रीज विच अट्रैक्ट पॉपुलेशन फॉर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज. अब जहाँ मिनरल्स अवेलेबल होते हैं वहाँ लोकलाइजेशन हो जाता है इंडस्ट्रीज का, और वो अट्रैक्ट करते हैं ज़्यादा पॉपुलेशन को, क्योंकि एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं वहाँ पे. Find out a densely populated region in North America which is rich in mineral wealth. Next comes the industries. The growth and development of industries attract people from the surrounding areas for settlement. अब जब industries की growth होती है, वो develop होना शुरू होते हैं, तो चारों तरफ से, उसके चारों तरफ से क्या होता है, लोग जो आसपास के एरिया के लोग होते हैं वो वहाँ चले आते हैं, वो attract होते हैं वहाँ से जहाँ पे industries हैं, industries की growth हो रही है, और वहाँ सेटल हो जाते हैं उस एरिया में. द इंडस्ट्रीज प्रोवाइड एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज टू अ लार्ज नंबर ऑफ पीपल ऑन द परमानेंट बेसिस. अब जो इंडस्ट्रीज हैं वहाँ पे परमानेंट जॉब्स मिल जाती हैं लोगों को, एम्प्लॉयमेंट मिलता है. टोक्यो रीजन इन जापान एंड कोलकाता रीजन इन इंडिया आर डेंसली पॉपुलेटेड ड्यू टू द एस्टैब्लिशमेंट ऑफ इंडस्ट्रीज. जापान और टोक्यो और कोलकाता जो हैं वो डेंसली पॉपुलेटेड क्यों हैं, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी इंडस्ट्रीज हैं एंड पीपल हैव बीन अट्रैक्टेड टुवर्ड्स दिस. डेवलपमेंट ऑफ ट्रांसपोर्ट, पीपल हैव सेटल्ड डाउन एट प्लेसेस लाइंग इन डिस्टेंट एरियाज मेनली ड्यू टू द डेवलपमेंट ऑफ ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज. अब जबकि ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज का डेवलपमेंट हुआ तो लोग कहाँ सेटल हो गए, डिस्टेंट एरियाज में, दूर दूर एरियाज में, दूर के एरियाज में सेटल हो गए, क्योंकि ट्रांसपोर्ट की अच्छी फैसिलिटी मिलती है. रीजन्स विद एन एडिक्वेट एंड एफिशिएंट नेटवर्क ऑफ ट्रांसपोर्ट आर जनरली थिकली पॉपुलेटेड. और इसलिए वो रीजन्स जहाँ पे अच्छे ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी होती है वो डेंसली पॉपुलेटेड होते हैं, एज इट इंक्रीजेज द इकोनॉमिक एक्टिविटीज. Now, religious and cultural factors. Some places have religious and cultural significance which attract people to settle there. अब कुछ जगहों का religious और cultural significance भी होता है जिस कारण कि लोग attract होते हैं. Some places are socially secure and peaceful. People move away from places where there is social and political unrest. अब कुछ जगह ऐसी होती हैं जो कि बहुत शांत होती हैं, सिक्योर होती हैं, सिक्योरिटी वहाँ अच्छी होती है, ज़्यादा होती है, और शांति से रह सकते हैं. और तो लोग क्या करते हैं, वो जगह जहाँ पे कि सोशल और पॉलिटिकल अनरेस्ट बहुत ज़्यादा होता है वहाँ से मूव कर जाते हैं इस एरिया में.
When the government wants to move people from densely populated areas to sparsely populated ones, they give incentives to motivate them to flock to such areas. अब गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट अगर चाहती है कि बहुत ज़्यादा जहाँ डेंसली पॉपुलेटेड जो एरियाज़ हैं वहाँ से कुछ लोग मूव कर जाएं और स्पार्सली पॉपुलेटेड एरियाज़ जो हैं जहाँ पे कम पॉपुलेशन है वहाँ चले जाएं, तो वो क्या करती है, गवर्नमेंट इंसेंटिव देती है, उनको मोटिवेट करती है जाने के लिए. एन एग्जाम्पल इज़ नोएडा. नोएडा इसका बहुत बड़ा एग्जाम्पल है, विच वॉज डेवलप्ड टू रिड्यूस द इंडस्ट्रियल बर्डन ऑन डेली and to attract people living in Delhi and nearby areas to settle down here. Noida ka development hi isliye hua tha ki jo industrial burden Delhi ke upar tha wo kam ho sake aur log bag Delhi se aake, Delhi se move karke yahan Noida mein settle down ho. Today it has become a densely populated city which is growing day by day. Aur aaj Noida ek bahut hi densely populated city ban gaya hai aur ye din डेली ये उन्नति कर रहा है, दिन ब दिन ये उन्नति ही कर रहा है. इट्स ग्रोइंग. नाउ लेट्स रीड द कंपोजिशन ऑफ पॉपुलेशन. द पॉपुलेशन ऑफ अ कंट्री और द डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन हैज़ नो लिंक विद द लेवल ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट ऑफ दैट कंट्री. किसी कंट्री का पॉपुलेशन या उसकी डेंसिटी, पॉपुलेशन की जो डेंसिटी है उसका कोई भी लिंक नहीं है इकोनॉमिक डेवलपमेंट के साथ, उस कंट्री के इकोनॉमिक डेवलपमेंट के साथ. फॉर एग्जाम्पल जापान एंड बांग्लादेश हैव अ वेरी हाई डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन, बट जापान इज अ हाईली डेवलप्ड कंट्री वाइल बांग्लादेश इज इक्वली बैकवर्ड. अब देखिए जापान और बांग्लादेश जो है दोनों ही हाई डेंसिटी पॉपुलेशन है वहाँ पे, लेकिन जापान एक बहुत ज़्यादा डेवलप्ड कंट्री है और बांग्लादेश उतना ही बैकवर्ड है. दस इट इज़ नॉट द टोटल नंबर ऑफ पीपल दैट मैटर्स, रादर इट इज़ द क्वालिटी दैट इज़ इम्पॉर्टेंट. कितने लोग रहते हैं एक कंट्री में वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट नहीं होता है, लेकिन क्वालिटी क्या है, वर्क क्वालिटी, लोगों की क्वालिटी क्या है, दैट इज़ मोर इम्पॉर्टेंट. We get a better understanding about the people if we know about their age, sex, literacy level, health condition, occupation, income level, etc. इन सब चीज़ों के जानने से, इन सब चीज़ों को पहले अगर पता कर लिया जाए तो लोगों को अच्छे से समझा जा सकता है, जो लोग वहाँ रह रहे हैं उनको समझा जा सकता है. The population composition refers to these facts about population. A simple way to learn about the population composition is by studying and analyzing the population or age sex pyramid. अब एक बहुत सिंपल तरीका population composition को समझने का, study करने का और analyze करने का population को, वो है age sex pyramid. So इस pyramid को अगर समझ लिया जाता है तो लोगों को भी जो वहाँ रहते हैं, जो उस area में, जो उस country में लोग रहते हैं, they'll be much more understood. Sex composition. What is this? One of the most important characteristics in the study of the population of a place is the number of women and men in that place. Ab ye sex composition, sorry. Repeating. Ab ye sex composition kya hota hai? ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है पॉपुलेशन को स्टडी करने का, कि जिस उस जगह पे जो लोग रहते हैं उनके नंबर ऑफ वुमेन एंड मेन कितने हैं. फाइन. द रेशियो और प्रोपोर्शन बिटवीन द नंबर ऑफ वुमेन एंड मेन इन अ गिवन पॉपुलेशन इज नोन एज द सेक्स रेशियो. अब जो रेशियो और प्रोपोर्शन है किसके बीच में, विमेन और मेन के बीच, उस गिवन पॉपुलेशन का, किसी भी पॉपुलेशन का, उसे कहा जाता है सेक्स रेशियो. इन इंडिया इट इज़ द नंबर ऑफ फीमेल्स पर 1000 मेल्स. अब इंडिया में क्या है, नंबर ऑफ फीमेल्स पर 1000 मेल्स, 1000 मेल्स के ऊपर कितनी फीमेल्स. The sex ratio of a country informs us of the status of women in a country.
जो सेक्स रेशियो है किसी भी कंट्री का, हमारे कंट्री का हो या किसी भी कंट्री का हो, वो क्या इन्फॉर्मेशन देता है? स्टेटस, वेमेन का स्टेटस इन अ कंट्री. इन प्लेसेस वेयर देयर इज जेंडर डिस्क्रिमिनेशन द सेक्स रेशियो इज लो. जहाँ जेंडर डिस्क्रिमिनेशन होता है वहाँ जो सेक्स रेशियो है वो कम होता है. कंट्रीज लाइक चाइना, इंडिया, सऊदी अरेबिया, पाकिस्तान एंड अफगानिस्तान हैव अ लो सेक्स रेशियो. ओके, नाउ एज स्ट्रक्चर. द नंबर ऑफ पीपल ऑफ डिफरेंट एज ग्रुप्स दैट फॉर्म अ गिवन पॉपुलेशन इज कॉल्ड द एज स्ट्रक्चर. अब अलग अलग एज ग्रुप्स के लोग जो कि एक पॉपुलेशन बनाते हैं उन्हें, उसे कहा जाता है एज स्ट्रक्चर. We call it age structure. Ages 15 to 58 constitute a working population. 15 से लेके 58 years तक के जो लोग हैं वो किस में आते हैं? वो उन्हें कहा जाता है working population. Below 15 years is a youthful population. जो 15 years से कम वाले लोग हैं उनको कहा जाता है youthful population. And above 60 years is an aging population. जो 60 ईयर्स से ऊपर के लोग हैं वो आते हैं एजिंग पॉपुलेशन. इन योर ओपिनियन विच एज ग्रुप्स आर एसेट्स टू द नेशन? अब कौन सा एज ग्रुप जो एसेट है नेशन के लिए? दैट यू हैव टू थिंक. विच एज ग्रुप नीड्स टू बी डेवलप्ड एंड विच एज ग्रुप रिक्वायर्स मोर एक्सपेंडिचर ऑन हेल्थ केयर फैसिलिटीज? ये तो आपको पता ही चल रहा होगा कि कौन से ग्रुप को ज़्यादा हेल्थ केयर फैसिलिटीज चाहिए होती हैं. येस, ऑब्वियसली अबव 60 ईयर्स ऑफ एज जो एजिंग पॉपुलेशन है उनको. नाउ कम्स द लिटरेसी. क्या होता है ये लिटरेसी? डू नो इट? लेट्स रीड इट. द प्रोपोर्शन ऑफ लिटरेट पॉपुलेशन इन अ कंट्री इंडिकेट्स इट्स सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन एज इट शोज द स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग. किसी भी कंट्री का कितना प्रोपोर्शन है, लिटरेट पॉपुलेशन कितनी है, लिटरेट मतलब पढ़ी लिखी जनता कितनी है, वो इंडिकेट करती है सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन उस कंट्री की और वो दिखाती है स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग. द लेवल ऑफ लिटरेसी इज डिपेंडेंट ऑन द सोशल स्टेटस ऑफ वुमेन, गवर्नमेंट पॉलिसीज एंड एजुकेशनल फैसिलिटीज. Unless the population is literate, a country's economic development cannot take place. जब तक उस देश की जनता जो है वो पढ़ी लिखी नहीं होगी तब तक कंट्री का इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं हो सकता. In India, literacy rate is indicated by the percentage of population which includes people who are above 7 years of age, who can both read and write with understanding in any language. India में जो percentage है, literacy rate है, वो किससे indicate की जाती है? Percentage of population, जो जिसमें कि वो लोग होते हैं जो 7 years age के ऊपर के हैं और जो दोनों लिख भी सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं और understand कर सकते हैं किसी भी language को. Fine? Now comes the rural-urban population. People living in villages make up the rural population of a country. Rural population कहाँ रहती है हमारी? Villages में. These people are mainly associated with primary activities such as farming, fishing, raising livestock, etc. ये जो villages में रहते हैं लोग वो mainly किससे associated होते हैं? वो primary activities से associated होते हैं, जैसे कि farming, fishing या raising livestock. Nearly 3/4 of India's population lives in villages and makes up an agrarian society, which is why agricultural forms the backbone of our economy. अब हमारे इंडिया में, इंडिया की population जो है उसका 3/4 जो है part वो कहाँ रहता है? Villages में रहता है, गाँव में रहता है और वो बनाते हैं agrarian society. इसीलिए एग्रीकल्चर जो है वो हमारी कंट्री का बैकबोन है, इकोनॉमी, हमारे इकोनॉमी का बैकबोन है एग्रीकल्चर. ऑन द अदर हैंड पीपल लिविंग इन द सिटीज फॉर्म द अर्बन पॉपुलेशन ऑफ अ कंट्री. और जो लोग शहर में रहते हैं वो बनाते हैं अर्बन पॉपुलेशन ऑफ अ कंट्री. फाइन.
Now, growth of population. When the number of people living in a particular area increases, it is known as the growth of population. जब किसी एरिया में रहने वाले लोगों की संख्या बढ़ जाती है तो उसे कहा जाता है पॉपुलेशन में बढ़ोतरी या जनसंख्या में बढ़ोतरी. पॉपुलेशन में ग्रो नेचुरली एज बर्थ रेट इंक्रीजेज एंड डेथ रेट डिक्रीजेज. पॉपुलेशन कब बढ़ती है? जब बर्थ रेट बढ़ जाता है और जो डेथ रेट है वो कम हो जाता है. व्हाट डू यू थिंक कुड बी द कॉजेज ऑफ इंक्रीजिंग बर्थ रेट एंड डिक्रीजिंग डेथ रेट? इसका कारण क्या है? द पॉपुलेशन ऑफ अ प्लेस मे ऑल्सो ग्रो ड्यू टू माइग्रेशन. When people leave their own place of residence and settle in another place. और migration भी एक कारण है population बढ़ने का, क्योंकि क्या होता है, लोग जब अपनी जगहों को, जो उनका residence होता है वहाँ छोड़ के, वो दूसरी जगह पर जाके settle हो जाते हैं, तो जहाँ जाके वो settle होते हैं उस जगह का population बढ़ जाता है. Population change may be negative or positive. And may be expressed in absolute numbers or using percentage. अब population में जो change आता है, चाहे वो बढ़ता है या कम होता है, वो दोनों negative भी हो सकता है और positive भी हो सकता है. A negative change in population shows a decrease in population and a positive change shows the increase in population. अगर पॉपुलेशन डिक्रीज हो रही है तो वो एक नेगेटिव चेंज है, और अगर पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है, बढ़ रही है, तो वो एक पॉजिटिव चेंज है. कैन यू गिव रीजंस फॉर इंक्रीज इन और डिक्रीज इन पॉपुलेशन? ये इंक्रीज और डिक्रीज क्यों होता है, अभी हमने पढ़ा कैसे होता है ये इंक्रीज और डिक्रीज इन पॉपुलेशन. पॉपुलेशन चेंज में इंडिकेट द सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट और द हिस्टोरिकल एंड कल्चरल बैकग्राउंड ऑफ अ प्लेस. It is a matter of concern that the world population has increased more than 10 times in the past 500 years. अब ये चिंता वाली बात है कि जो वर्ल्ड, पूरे वर्ल्ड की जो पॉपुलेशन है वो कितनी बढ़ गई है, 10 टाइम्स बढ़ गई है पास्ट 500 ईयर्स में. इन द 20th सेंचुरी इट हैज इंक्रीज्ड 4 टाइम्स एंड नियरली 80 मिलियन पीपल आर एडेड ईच ईयर. और 20th सेंचुरी में क्या हुआ है, वो 4 टाइम्स बढ़ गई है और नियरली 80 मिलियन पीपल जो हैं वो हर साल एड ऑन होते हैं. फाइन. नाउ AI facts. By automating tasks that are traditionally done by humans, one of the main benefits of artificial intelligence to human resources is that AI enables HR professionals to focus on more strategic initiative and improve the overall efficiency of the recruitment process. AI की हेल्प से जो recruitment process है उसको और ज़्यादा efficient बनाया जा सकता है. Now the catalog children. Density of population, the number of population living per unit area in a region. Life expectancy, the number of years a person is likely to live. कितने साल वो जिंदा रहता है उसे कहते हैं लाइफ एक्सपेक्टेंसी. लिटरेसी रेट, द परसेंटेज ऑफ द टोटल पॉपुलेशन दैट इज एबल टू रीड एंड राइट. डेथ रेट, द नंबर ऑफ डेथ्स पर 1000 पॉपुलेशन. एंड बर्थ रेट, द नंबर ऑफ लाइफ बर्थ्स पर 1000 पॉपुलेशन. फाइन. नाउ व्हाट वी हैव रेड इन दिस चैप्टर, लेट्स लुक ओवर. Humans are the most important resources on the earth. सबसे important resource कौन सा है earth पे? Humans. Distribution of population tells us where people live. Population has been growing at a very fast pace owing to provided amenities. Population is composed of males and females of different age groups. Literacy levels are indicative of the level of development of a country. And migration is the movement of people within their own country or to other. Okay? या तो अपने ही country के अंदर move on करते हैं वो एक जगह से दूसरी जगह पे, या एक country से दूसरी country में जाते हैं. That is known as migration. Now children, let's do the estimation corner.
Choose the correct option. This continent is very suitable for human settlement. Europe, Antarctica, Australia, none of these. Europe is very suitable. Dash has a low sex ratio. China, USA, India, UK. China and India both have a low sex ratio. Okay? Dash was developed to reduce the industrial burden on Delhi. Noida, Jamshedpur, Haridwar, none of these. Noida was developed. Dash age group constitutes the working population of a country. 15 to 58, below 15, above 70, above 60. 15 to 58 age group. People living in villages constitute urban population, metro population, rural population, none of these. People living in village constitute rural population. Now children, let's do the fill-ups here. Fill in the blanks. Dash terrain is unfavorable for supporting a large population. Rugged terrain is unfavorable. Rugged. The world population has increased more than dash times in the past 500 years. Kitne times badh gayi hai? 10 times. Some places have dash and dash significance which attract people to settle there. It has some historical historical and cultural significance. Dash populations are mainly associated with primary activities. Rural populations are mainly associated with primary activities. People living in Dash make up the rural population of a country. People living in villages. A Dash change in population shows a decrease in population. A negative change. Negative change. Fine. So, children, this was all in this chapter. Thanks for watching the video. Go through the chapter again. Read the chapter again. आपको और अच्छे से समझ में आएगा जब आप रीड करेंगे. एंड जस्ट वेट, लेट्स मीट अगेन फॉर अ न्यू चैप्टर. सो टिल देन, बी हैप्पी, स्टे ब्लेस्ड एंड कीप लर्निंग. बाय.